हाँ तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी आपके मोबाइल में कीबोर्ड में जो आप टाइपिंग करते हो वहाँ पे अगर साउंड देखना है आपको, या फिर साउंड सुनना है, या फिर साउंड लगाना है उसमें, तो भाई जानिए आज की इस वीडियो में। जैसे मैं बताता हूँ उसी तरीके से इस ट्रिक को आपको कर देना फॉलो। ध्यान से इस ट्रिक को आपको देखना है, उसके बाद आप आराम से, बड़े ध्यान से, आराम से आप कीबोर्ड में नॉइस लगा सकते हो। जैसे कि आप टाइपिंग करोगे तो भाई टिक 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 करके ये आवाज़ सुनाई देगा। अभी आपका नहीं आ रहा होगा, या फिर आ रहा है तो उसे बंद कैसे करें, तो जानिए आज की इस वीडियो में। जैसे मैं बताता हूँ उसी तरीके से इस ट्रिक को आपको कर देना फॉलो, तो आपका काम भाई हो जाएगा। तो बड़े ध्यान से इस वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि भाई इससे बहुत सारे लोगों का फायदा होगा। क्योंकि बहुत सारे लोगों को ना भाई वो चाहिए होता है, और बहुत सारे लोगों को नहीं चाहिए होता है। अगर आपको ऑलरेडी लगा है तो इसे ऑफ करना सीखिए आज की इस वीडियो को एंड तक देख के। एंड अगर आपको पता है, या फिर आपको लगाना है, या फिर लगाया है, या फिर लगाना नहीं है, तो भी जानिए इस आज की इस वीडियो में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं हमारे आज की इस वीडियो को स्टार्ट। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं हमारे वीडियो को स्टार्ट। बट आगे बढ़ने से पहले अपने भाई का नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है अमित, और आप देख रहे हो इंटरेस्टिंग चैनल अमित इन्फॉर्मेशन। चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए, और साथ ही इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। तो जैसे मैं बताता हूँ उसी तरीके से इस ट्रिक को आपको कर देना है फॉलो। बस आपको कर देना है सबसे पहले आपके मोबाइल में जो भी सेटिंग है उस सेटिंग को ओपन। यहाँ पे देखो मैंने कर दिया मेरी सेटिंग को ऊपर। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है, ऊपर सर्च में जाना है, और सर्च में सर्च करना है कीबोर्ड। ठीक है, यहाँ पे देखो जैसे मैंने कर सर्च किया कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड, इसके ऊपर आपको कर देना है क्लिक। ठीक है, और यहाँ पे ये है फर्स्ट वाले में भी क्लिक किया तो भी वही आ जाएगा। ठीक है, तो कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे आपको सिंपली से कर देना है क्लिक, या फिर आप सिंपली से ऊपर सर्च भी कर सकते हो कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड। इसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा जी बोर्ड। ठीक है, यहाँ पे देखो जी बोर्ड आपको दिखेगा। क्योंकि भाई बहुत सारे लोग यहाँ आके ढूंढ ढूंढ के वापस गए होंगे, इसलिए मैं बोलता हूँ वीडियो ध्यान से देखिए, फिर ये समझ पाओगे, नहीं तो समझ नहीं पाओगे। फिर मुझे ब्लेम करोगे भाई, कमेंट में बोलने लोगी भाई तुमने बताया मुझे समझ नहीं आया, ये हुआ वो होगा, तुमने कैसे बताया भाई, बताना नहीं आता। बहुत सारे लोग अलग अलग कमेंट करते हैं, इसलिए बोलता हूँ भाई ध्यान से इस वीडियो को देख लीजिए। सिंपली से आपको जी बोर्ड पे कर देना है क्लिक। उसके बाद अब यहाँ के लोग बहुत सारे देखते हैं, वॉइस टाइपिंग को ओपन करते हैं, टेक्स्ट कन्वर्जेशन को ओपन करते हैं, ग्लाइड टाइपिंग को ओपन करते हैं, बहुत सारी सिस्टम को यहाँ पे कर देते हैं ओपन। बट आपको नंबर 2 पे यहाँ पे एक दिख रहा है परफॉर्मेंस। ठीक है, यहाँ पे परफॉर्मेंस पे कर देना है आपको क्लिक। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। आपको थोड़ा नीचे जाना है, और यहाँ पे साउंड एंड की प्रेस। ठीक है, कुछ इस प्रकार सा होगा यहाँ पे। ठीक है, साउंड एंड की प्रेस, उसके ऊपर आपको सिंपली से कर देना है टिक। इसके ऊपर टिक करने के बाद भाई ये होगा इनेबल। अब अगर आप व्हाट्सएप में जाओ, या फिर किसी को भी टाइपिंग करना लगोगे, तो भाई यहाँ पे आपको सामने टिक टिक का आवाज़ आपको सुनाई देगा। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे आपको, एंड अगर आप इसी को ही ऑफ करोगे, यहाँ पे है सिस्टम डिफॉल्ट। ठीक है, वॉल्यूम का मतलब ये मेरा पूरा कम है, अब आपको नहीं सुनाई देगा। ठीक है, मैंने अब यहाँ पे टिक टिक कर दिया, एक सेकंड, यहाँ पे टिक टिक कर दिया, आपको नहीं सुनाई देगा। एंड वही मैं यहाँ पे गया, और वॉल्यूम ऑन की प्रेस पे आपको थोड़ा लेके जाना है 50 तक, जैसे आपकी मर्जी। आपको अगर फुल सुनना है बड़े ही जोर से आवाज़, जैसे घर वाले सारे जाग उठे, तो भाई ये 100 कर दीजिए, नहीं तो आपके हिसाब से कर दीजिए। जैसे मैं 50-60 कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। उसके बाद अब यहाँ पे गया, और यहाँ पे आप टाइपिंग करने लगोगे, तो यहाँ पे आप सुन सकते हो। ठीक है, यहाँ पे देखो कुछ इस प्रकार से। ठीक है, आपको माइक से आवाज़ नहीं आ रहा होगा, एंड अगर आ रहा है तो भाई भी देख लीजिए, नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं। ओके, तो उसके बाद फिर कुछ इस तरीके से, तो मुझे नहीं लगाना है, क्योंकि भाई इससे मेरा कुछ मतलब है नहीं, मैं ये लगाता ही नहीं कभी। ठीक है, और कीबोर्ड हाई की यहाँ पे बात की तो यहाँ पे नॉर्मल नॉर्मल लगा दीजिए। ठीक है, कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। आई होप